खोल दिया। एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? हाँ, चलो इसे तोड़ते हैं। देखो, हमने इसे खोल दिया। एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? चलो इसे तोड़ते हैं। देखो, हमने इसे खोल दिया। एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? एक सरप्राइज क्या है इसके अंदर? चलो इसे तोड़ते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हमने सबको खोल दिया। ये फार्म पर रंग बिरंगे अंडों के साथ रंग सीखना। और टोडलर्स के लिए रंग सीखना कितना मजेदार है। हमें कलर बॉल्स मशीन के साथ रंग सीखने चाहिए।